से लेकर संसद तक मोदी सरकार पर विपक्ष का हमला जारी है। वजह है अडानी मामला। विपक्षी एकजुटता के जरिए कांग्रेस जहां मोदी को अडानी मामले में घेरने की कोशिश कर रही है, तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जेपीसी की मांग भी जमकर उठाई जा रही है। संसद में आम आदमी पार्टी के नेता हों या फिर कांग्रेस के दिग्गज, सभी अडानी मामले को लेकर नरेंद्र मोदी पर ही हमला बोल रहे हैं। विपक्ष की मांग है कि जेपीसी के जरिए जल्द से जल्द पूरे मामले की सच्चाई जनता के सामने लाई जाए। हालांकि ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या विपक्षी एकता के जरिए अब नरेंद्र मोदी सरकार बैकफुट पर आएगी, क्योंकि जो मांग उठाई जा रही है उसमें कितनी सच्चाई है ये जांच के बाद ही सामने आ सकता है। हालांकि फिलहाल की बात करें तो अडानी के शेयरों में उछाल जरूर देखी गई है। लिहाजा अब जहां विपक्ष में बेचैनी छाई है, तो वहीं मोदी सरकार अपने तमाम दावे के जरिए अडानी मामले को नजरअंदाज करना चाहती है। ऐसे में आज संसद में क्या कुछ हुआ और मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने बयान में क्या कुछ कहा, वो सुनवाते हैं आपको। To congratulate both the awardees and particularly first time such a award is given to this Natu and also to the elephants, these things. So both mostly they come from South India. It is great pride for us, and also we are very proud, and whatever you have told, we are with you. But only my request is that the ruling party should not take credit that we have directed, we have written the poem, or Modi ji has directed this film. They should not say. That is only my request. It is a contribution of the country.